नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर मनोज कुमार गिरी आप लोगों के समक्ष जो है जनरल कॉफ सामान्य खांसी हो जाने का इलेक्ट्रो होम्योपैथ में क्या क्या ट्रीटमेंट है, कौन कौन सी मेडिसिन दिया जाएगा, उसके बारे में जो है आप लोग के साथ में जो है चर्चा करने जा रहे हैं। तो आइए आपको सबसे पहले जो है स्क्रोफ्लोसो ग्रुप में चलते हैं। स्क्रोफ्लोसो ग्रुप में जो है आपको S10 जो है ये आपको S10 ले लें। साथ में जो है आपको इसके साथ में जो है आपको C13 अर्थात कैल्शियम 30 देख रहे हैं, ये आपको C13 है। तीसरी मेडिसिन जो है आपको P4 है। P4। चौथी दवा जो है हैब्रिफ्यूगो 1। नेक्स्ट है हॉर्मोन भेनवान और साथ में जो है लिम्फोन, इसको कोड भी बोलते हैं। और भैन लिम्फ को जो है हम लोग कोड भी बोलते हैं। साथ में जो है WE। तो मैं आप लोग के समक्ष जो है इलेक्ट्रो होम्योपैथिक मेडिसिन बताए, जिसमें जो है आपको S10, P4, C13, F1, हॉर्मोन, भेनवान, लिम्फोन और WE, इन सभी मेडिसिन को लाइटर डोज में मिला करके मरीज को जो है प्रत्येक 3-3 घंटा पर इस मेडिसिन को सेवन कराया जाए तो आपको बहुत ही जल्द जो है आपको आराम महसूस होने लगेगा। आप जो है जनरल कॉफ सामान्य खांसी से जो है आप निजात पा सकते हैं। इसके अलावा कुछ इंडियन प्लांट्स भी बता देते हैं, जो कि आपको है गिलोय, हल्दी आदि, मरीच, तुलसी पत्ता, इन सभी को लेकर के काढ़ा के रूप में जो है आप सेवन कर सकते हैं। तो सामान्य खांसी, जनरल खांसी, एलर्जिक खांसी, इस सब से बचने के लिए जो है जो मेडिसिन आपको बताया हूँ उसका आप सेवन करें। इस सामान्य खांसी, जनरल खांसी से आप निजात पाएं। तो मैं डॉक्टर मनोज कुमार गिरी, शिव स्थान, थाना गोपालगंज, बिहार से आप लोगों से कहना चाहता हूं कि मेरे चैनल को आप लोग लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब तथा बेल घंटी को अवश्य बजा दें। मैं ऐसा ही आप लोगों के साथ जो है अन्य रोगों के बारे में जानकारी लाता रहूँगा। विशेष करके आप कुछ जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो आप कमेंट के माध्यम से जो है जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा अगर कोई मेडिसिन आप लोग मंगाना चाहते हैं तो कमेंट करके जो है मेडिसिन भी आप जो है मंगा सकते हैं। तो बस मैं इतना ही करके अपने वाणी को विराम देता हूँ। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।